तो भाई सबसे पहले आप टाइम देखो 9 बजने वाला है और भाई ये देखो गुरसाईगंज का रेलवे स्टेशन है। रात में 9 बजे भी यहाँ पे बहुत तेज़ी से काम चल रहा है और ये शेड के ऊपर काम चल रहा है। उधर देखो आप ग्रिल के ऊपर काम चल रहा है। इधर देखोगे आप तो स्टील वेल्डिंग हो रही है, उसके ऊपर 3-4 लेबर लगे हुए हैं। पीछे साइड से अगर आप देखोगे ना तो वहाँ भी सारे लोग लगे हुए हैं और यहाँ पे बिल्डिंग का काम चल रहा है। भाई सबसे ज़्यादा स्टील का काम हो रहा है। ये देखो पूरी गाड़ी उतर रही है भाई स्टील की, और जनरेटर भी लगा रखा है इन लोगों ने पावर बैकअप के लिए। पूरा का पूरा काम जनरेटर चला के हो रहा है। ये देखो 5-6 लोग यहाँ पे लगे हुए हैं। तो इस टाइम कम से कम 50 वर्कर पूरे स्टेशन पे, बाहर की साइड में कम से कम 50 से 60 वर्कर काम कर रहा है। और दिन हो या रात लगातार काम चल रहा है भाई, बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से काम हो रहा है। ये देखो आप लोग।